अपनी तमिलनाडु से अपनी कविताओं की माया लेकर आया है और माया आपके सामने प्रस्तुत करना चाहता हूं। एक महिला अपने पति को जबरदस्ती पकड़कर अस्पताल ले आई। अच्छा। और डॉक्टर से बोली, डॉक्टर साहब जब से इन्हें नींद में खराटे लेने की आदत पड़ी है, मानो मेरी जिंदगी तो बर्बादी पे खड़ी है। कभी ये बिना बारिश के मेंढक की तरह ट्र ट्र करते हैं, तो कभी शेर चीते की तरह गरजते हैं, मगर कल रात से इनके खराटों की क्वालिटी बदल गई, जिसमें कभी सुसु कभी सीसी की आवाज आती है, जिसे सुनकर मेरा मुन्ना मेरी मुन्नी अपने काम पर उतर आती है। इन्हें क्या पता, ये तो कुंभकर्ण की तरह जमकर सोते हैं, पर मेरी तो सारी रात बच्चों के बिस्तर बदलने में गुजर जाती है। बच्चों के बिस्तर बदलने में गुजर जाती है।